वो चीज़ें। तो चले बिना टाइम वेस्ट किए मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या चीज़ें आपने देनी है। ओके व्यूअर, तो ये आपके सामने जो चीज़ें आपको नज़र आ रही हैं ये सबसे पहले तो ये है पुदीना। ठीक है, पुदीना जो है वो गर्मियों में बहुत ज़बरदस्त है। आप लोगों को पता ही होगा कि गर्मियों में हम रायता बना के खाते हैं। ठीक है, पुदीने का पुदीना डालते हैं उसमें, पुदीना बहुत ठंडा होता है गर्मियों में और बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ठीक है, और ये आ गई लौकी। लौकी भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है और ये बजीज जो है और दूसरे जितने भी पैरट्स है, लवबर्ड है, कॉकटेल है, सब लौकी खाते हैं। और बाकी ये गाजर, ये गाजर भी बहुत ज़बरदस्त है। आप लोगों को पता है कि ये गाजर जो कैरेट जो है ये खाते हैं ज़्यादातर ये बजीज। और बाकी इसके अलावा खीरा, खीरा तो गर्मियों में बहुत बेहतरीन है, सलाद के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। जितनी भी चीज़ें ये सलाद वाली हैं लौकी को हटा के, गाजर भी सलाद में इस्तेमाल होता है, पुदीना और ये खीरा। और बाकी आ गया सबका बादशाह कॉर्न। ठीक है, मकई, भुट्टा। ठीक है ना, ये भी सॉफ्ट फूड में आता है, ज़बरदस्त चीज़ है ये भी। तो आपने ये तीनों चारों चीज़ें आपने जो है वो पांचों चीज़ें दे रही है। अच्छा, इसमें एक और चीज़ की कमी है, वो कमी है कि गंदम जो है वो भिगा हुआ गंदम जो है उसकी कमी है। ठीक है, रात को मैं भूल गया भिगोना गंदम। ठीक है, मैं रात को वरना भिगो के रखता तो अभी मैं आपको वो भी दिखा देता। तो वो भी आपने ये जो है वो चार ये चीज़ें हो गई, पांचवा पुदीना और छठा गंदम। गंदम रात को भिगो के रखे, उबालना नहीं। सर्दियों में उबाल के देते हैं। ठीक है, सर्दी में जब आप उबालते हैं तो उसकी तासीर थोड़ी गर्म हो जाती है, भिगो के देते हैं तो तासीर ठंडी हो जाती है। गंदम की वैसे जो है वो गर्म होता है गंदम। ठीक है, अगर आप भिगो के देंगे तो तासीर उसकी ठंडी हो जाएगी। सॉफ्ट फूड के लिए, बेस्ट सॉफ्ट फूड के लिए इस्तेमाल होता है, बेहतरीन चीज़ है गंदम भी। ठीक है, तो आप इस तरीके से जो है वो ये चीज़ें आप दे सकते हैं। देखिए, ऐसे आपने उठा के नहीं देनी, ऐसा ऐसे कोई भी नहीं खाएगा। इसका छिलका उतारना है, इसका भी छिलका उतारना है और लौकी का भी उतारना है और इसके भी थोड़े से ऊपर से छिलके उतारने हैं। तो चलिए मैं आपको छिलके उतार के दिखाता हूँ कि किस तरीके से लगते हैं ये। ओके व्यूअर, तो ये सारी चीज़ें काट के आपके सामने मैंने रख दी हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि ये खीरा है। ठीक है, और ये लौकी है। ठीक है, और ये है गाजर और ये कॉर्न है, भुट्टा। ठीक है, ये इस तरीके से आपने टुकड़े टुकड़े बना के आपने रख देने हैं। अगर हो सके तो ब्लेंडर में आप चॉप कर दें इनको। ठीक है, चॉप करके भी आप देख सकते हैं। ठीक है, वैसे ब्लेंडर में आप चॉप करके भी दे सकते हैं और ऐसे भी आप देख सकते हैं, आपकी मर्जी है। ठीक है, ऐसा नहीं कि इतना ज़्यादा उठा के आपने एक पेयर में डाल दिया। ठीक है, ये ज़्यादा नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा एक पीस ऐसा खीरे का आपने देना है एक पेयर को, और एक पीस लौकी का देना है, एक गाजर का देना है। ठीक है, और एक ये भुट्टे का देना है, और दो डंडियां जो है वो उसकी अपनी पुदीने की देनी है, एक पेयर के हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको। ठीक है, ये सारा तो मैंने कुछ पुदीना रखा भी है और कुछ दूसरी चीज़ें भी थोड़ी थोड़ी बचाई हैं, वो उसके लिए दूसरों के लिए। ठीक है, ये मैं कॉलोनी वालों को देने वाला हूँ। ठीक है, तो कॉलोनी में ज़्यादा है, जाहिर सी बात है, तो उनको ज़्यादा चाहिए। तो इस तरीके से आपने पेयर बाय पेयर अगर कैजिस में रखे हुए तो एक एक सबसे एक एक चीज़ उठाएं और एक पेयर को डाल दें। इतना ना डालें कि ज़ाया कर दे बाद में। आपको पता है कि चूंटियों का ज़माना है आजकल, चूंटियाँ हर जगह पे पहुँच जाती हैं, और वो ऐसा नहीं कि बाद में चूंटियाँ पहुँच जाए और बेड़ा गर्क का सारा वहाँ पे जो है वो चूंटियाँ आ जाए और उनके दाने में भी चूंटी फैल जाए। तो इस तरीके से नहीं, जैसे ही आपने डाला 2 घंटे 3 घंटे उन्होंने खा लिया, जो बच गया वो उठा के आपने जो है वो हटा दिया वहाँ से। इस तरीके से चले मैं आपको डाल के दिखाता हूँ कि खाते हैं या नहीं खाते, क्या सिस्टम है इनका। ओके व्यूअर्स, आप देख सकते हैं कि मैंने ये डाले हैं इनको और ये खा रहे हैं। ठीक है, पुदीना भी खा रहे हैं और बाकी चीज़ें भी सारी खा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं सारा कि इस तरीके से। ठीक है, मैंने आदत डाली हुई है इनको थोड़ी बहुत खाने की, तो ये जो है वो खा लेते हैं आराम से। तो इसी तरीके से आप लोगों ने भी करना है, इसी तरीके से आपने देना है इनको। ठीक है, ये काफ़ी इनके लिए गर्मी में फ़ायदेमंद है काफ़ी। ठीक है, ठंडी चीज़ें सारी है और काफ़ी इनको जो है उससे फ़ायदा मिलेगा। तो देख सकते हैं आप ये सारी चीज़ें। इसी तरीके से ये तो मैंने यहाँ पे क्वांटिटी ज़्यादा थी इसलिए मैंने ज़्यादा डाला है यहाँ पे। तो एक पेयर का हिसाब मैंने आपको बता दिया है, तो उसी हिसाब से आपके पास जितने भी पेयर हैं तो उस हिसाब से आप उनको दे सकते हैं। और इसमें ज़्यादा कोई भी खर्चा नहीं है। आपके सामने मैंने जितनी भी चीज़ें मैंने ली हैं, ठीक है, ये 25 रुपये की सारी चीज़ें आई हैं। पुदीना, गाजर, लौकी और खीरा और एक जो है वो भुट्टा, ये सारा 25 रुपये का सामान है। ठीक है, और 25 रुपये में अगर आप इनको सबको इसी तरीके से दे सकते हैं तो कोई बुरी बात नहीं है, बुरी चीज़ नहीं है। सॉफ्ट फूड है, बेहतरीन। इसमें एक चीज़ की कमी थी वीट की, गंदम की, जो कि मैंने आप लोगों को बता दिया, अगर वो भी होती तो सारी कमी पूरी हो जाती। भिगो के आपने वो रात में रखना है और उसके बाद सुबह सुबह ये आपने जो है वो ताज़ी चीज़ें जो है वो डाल के काट के इस तरीके से देनी। पूरी आपने नहीं देनी, काट के देनी है ताकि सही तरीके से ये खा सके और अच्छी तरीके से इनको जो है वो जो जिस मकसद के लिए आपने दी है, ठीक है, गर्मी दूर करने के लिए, ताकि उनकी वो सारी चीज़ें हो सके। तो ओके व्यूअर्स, इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। काफ़ी डिमांड थी इस वीडियो की, काफ़ी लोग कह रहे थे सॉफ्ट फूड बताएं, सॉफ्ट फूड
चीज़ें तो बहुत सारी हैं, दूसरी भी चीज़ें हैं सॉफ्ट फूड में, लेकिन कॉमन चीज़ें जो ये है जो ज़्यादातर लोग यूज़ करवाते हैं, जो ज़्यादातर सेटअप वाले जिनके सेटअप है पैरट्स के, वो यूज़ करवाते हैं, वही चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई हैं जो कॉमन है। तो बाकी अगर किसी और भाई के पास भी कोई चीज़ है जो कि वो दे सकता है तो वो भी दे दे, जो ठंडी चीज़ हो, गर्म चीज़ नहीं देनी, ठंडी चीज़ हो।